तोमे मैंने काना हमर कुचिंडा कुसमी एरिया ने थी बार गुदगुदा वाटरफॉल बारे में जानी छो के? जुहार जे मसमली आज मुई तुमके मान के ऑनलाइन गुदगुदा विजिट करामी आ तुमके भल नहीं लागबा एंता तो के भी हेई नी पारे दिल्ली आज मुई बाहरी गली हमर कुचिंडा नु मात्र 32 किलोमीटर दूरे थिबा गुदगुदा वाटरफॉल ठन के गुदगुदा नाटा सुनबार ने जेते मजा किया और सुंदर लागु जे सामना नु देखले तुमर आखी भी आउथरे देखबी कोइकरा कुदा नर्दा करी पकाबा कांजी की इटा प्राकृतिक सौंदर्य ने पूरा गढ़ा आ मोर हिसाब ने तो गुदगुदाटा फैमिली और फ्रेंड्स संगे समर सीजन ने एंजॉय करबार लागि पूरा बेस्ट प्लेस है आ तमे माने थोरे हिले गुदगुदा विजिट करछो ले तार आघनु आसुथबा बड़बाहल गांटा समर सीजन ने केन फ्रूट लागि फेमस है जे कमेंट करो तुमे माने जदी थोरे भी गुदगुदा विजिट नै करो हेले तुमके मान के गुटे न कथा कहबी घरे बसले देखबू के बे सहीटा ठीक सुनी छ घरे बसले देखबू के तो थोरे हेले तुमे माने भी गुदगुदा विजिट करी पको बेले तुमके मान के आउ काना बताबी हो एतकी ने मोर मिनी ब्लॉग के एंड करू छे मोर जीवन और खुशी दे दे तीरे